किसी भी भाई को खांसी हो रही हो तो देखो तुलसी में शहद मिला के ऐसे करके और ऐसे चाट लो, बढ़िया बढ़िया चाट पीट के खा पी के मौज करो। ये देखो कैसे बन रही है दवाई, ये बल्ली चाटेगी हम। हाँ, हाँ, हम्म, हाँ, तुलसी के ससुर तुलसी बीज है हम्म, वादो में तुम्हें जाना पड़ा। पानी मत पिए बस। ठीक है भाइयों, अब खा ली मैंने। देखो ऊपर पानी मत पीना। इसके ऊपर पानी नहीं पीना, बल्ली से पूछ लो। बल्ली देखो, बता उससे क्या होता है। इससे फिर खाती ठीक नहीं होती। तो इससे सही हो जाती है, देख चाट के देख।